الدين الخالد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصيهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب، أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ، قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ، بَلْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَهُمْ فِي أَمْرٍ مَرِيجٍ. أَفَلَمْ يَنْظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا وَمَا لَهَا مِنْ فُرُوجٍ، وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. معزز حاضرین، دینی بھائیو، حاضرین جمع، نوجوان احباب، نماز کی اہمیت، اس کی فضیلت، اس کے احکام و مسائل سے متعلق جمعہ میں، جمعہ کے علاوہ اور مواقع پر بہت کچھ بیان کیا جاتا ہے، اور ہم آپ بار بار اس کو سنتے ہیں، اور حقیقت میں اس کی ضرورت بھی سب سے زیادہ ہے، کیونکہ نماز ان فرائض میں سے ہے مسلمانوں کے اوپر جو قیامت کے دن حساب کے تعلق سے بھی سب سے پہلے ہے، بلکہ حدیث سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اس دن کے حساب میں کامیابی کا دار و مدار اسی نماز کے حساب پر ہوگا. نماز کے تعلق سے یہ بات ہمیں اچھے طرح ذہن میں رکھنی چاہیے کہ خود اللہ رب العالمین نے اس کا یہ اہتمام کیا کہ نماز کیسے پڑھی جائے، اس کو اپنے نبی کو براہ راست، ایک طرح سے کہا جائے براہ راست سکھایا. حضرت جبریل امین نے آ کر آپ کو نماز پڑھایا کہ اس طرح نماز پڑھی جائے، اور اسی لیے آپ نے بھی جب صحابہ کرام کو اس کے احکام و مسائل بتلائے تو صرف زبانی نہیں بتلایا، بلکہ عملاً پریکٹیکل طور پر دکھا کر بتلایا، اور یہ کہا کہ سلو کما رائیتمونی اسلی، یہ نہیں کہ جیسے چاہو نماز پڑھ لو،
जैसे सुना वैसे पढ़ लो, जैसे पढ़ा है वैसे पढ़ लो, बल्कि जिस तरह मुझे पढ़ते हुए देख रहे हो ऐसे पढ़ो। जिस तरह प्रैक्टिकल मुझे पढ़ते हुए देख रहे हो, रोज हर रोजाना 5 वक्त की फर्ज नमाज में तो सब देख रहे थे, कहा जिस तरह मुझे पढ़ते हुए देख रहे हो ऐसे पढ़ो। और इसीलिए उलमा का इस बात पर इत्तेफाक के तमाम इख्तलाफात के बावजूद कि जो नमाज नबी की सुन्नत और नबी के तरीके से जितना ज्यादा मुताबिक होगी उतना ही ज्यादा उसका अजर सवाब होगा। नमाज में एक अहम अदब, बल्कि कहा जाए नमाज के अरकान में एक रुकन है खुशू खुदू। खुशू खुदू क्या है, इसका तकाजा क्या है मेरे भाइयों, इसकी तरफ हमारी तवज्जो बहुत कम है। ये वो चीज है जिसका जिक्र अल्लाह ने कुरान मजीद के अंदर किया है, और जो लोग खुशू खुदू के साथ नमाज पढ़ते हैं उनकी तारीफ की है। इसका सबसे बुनियादी तकाजा ये है कि आदमी नमाज के अंदर मुकम्मल तौर पर अल्लाह की तरफ मुतवज्जे है, उसका जहन और दिमाग पूरे तौर पर नमाज के अंदर हाजिर हो। ये नहीं कि नियत बांध के खड़ा है और अपने घर का हिसाब कर रहा है, ये नहीं कि नियत बांध के खड़ा है और दिमाग और कहीं उड़ रहा है, कहीं और घूम रहा है, कुछ और सोच रहे हैं, ये नहीं। इसका बुनियादी तकादा खुशू खुदू का यह है कि जो हम अंग्रेजी में कहते हैं कंसंट्रेशन, एकदम हाजिरी, वो चीज हो। हम किसके आगे खड़े हैं हाथ बांधकर, क्याम रुकू सुजूद सजदा जो हम कर रहे हैं किसके दरबार में कर रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, और अगर जहरी नमाज है तो इमाम क्या पढ़ रहा है, कौन सी दुआ हम पढ़ रहे हैं और क्या अल्लाह से मांग रहे हैं, ये सब हमारे दिमाग में उस वक्त हाजिर हो जब हम नमाज पढ़ रहे हैं। यह है खुशू का सबसे बुनियादी तकाजा, ताकि हमारा दिल और दिमाग सब अल्लाह की तरफ हाजिर हो। और यही नहीं, उलमा ने बाकायदा लिखा है कि जिस नमाज में जितना ज्यादा खुशू खुदू होता है उतना ही वो अपना दर्जा अल्लाह के ऊपर करती, और आदमी अगर गायब हो नमाज, उसका दिल और दिमाग नमाज से गायब हो, सिर्फ रुकू सजदा कर रहा हो, तो हकीकत में इस नमाज की बहुत ज्यादा अहमियत है। नमाज तो अदा हो जा रही है लेकिन हकीकत में एक रुकन जो खुशू खुदू है वही गायब है। और इसीलिए गौर कीजिए इस खुशू खुदू को कितनी अहमियत दी है, इस खुशू खुदू को कितनी अहमियत दी है, दी गई है कि इसको बचाने का बहुत सारा अमल बतलाया गया, बहुत सारा अमल बतलाया गया, और बहुत सारी ऐसी चीजों से मना किया गया है नमाज के अंदर जिससे आदमी का खुशू खुदू मुतासिर हो, चाहे वो अमल नमाजी से लगा है और चाहे वो नमाजी के बाहर दूसरे लोगों से लगा है, दूसरे और जो लोग हैं मस्जिद में उनसे लगा हुआ है, दोनों तरफ है। सिर्फ यही नहीं कि नमाजी को हुक्म दिया गया है, बल्कि नमाजी के अलावा जो और लोग हैं मस्जिद में उनको भी उस नमाज पढ़ने वाले के ताल्लुक से हुक्म दिया गया, ताकि उसकी नमाज नहीं नमाज का खुशू खुदू वो मुतासिर ना हो। ये हिकमत है उसके अंदर। चुनांचे सबसे बुनियादी बात ये कही गई है कि नमाजी के आगे से गुजर ना जाए। कोई आदमी अगर नमाज पढ़ रहा है मस्जिद में तो देखा जाए, ख्याल किया जाए, एक तरफ नमाजी को यह हुक्म दिया गया है कि नमाज जब अकेला पढ़ रहा हो, जब इमाम के साथ जमात से हम पढ़ रहे हैं तो जमात इमाम के आगे जो दीवार है ये उसके लिए सुतरा है, पीछे वाले जो लोग हैं उनके लिए कुछ भी इसमें कुछ भी नहीं करना है, बल्कि अगर उनके आगे से भी कोई आदमी गुजर जाए तो कोई हर्ज नहीं है, इसलिए कि इमाम के सामने जो दीवार का सुतरा है ये सबके लिए है। इस सिलसिले की हदीस सही बुखारी में है, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल वदा के मौके पर मीना में नमाज पढ़ा रहे थे, आपके आगे सुतरा था, मैं आया तो नमाज शुरू हो चुकी थी, आप नमाज पढ़ा रहे थे और देखा सब लगी हुई है, मैंने अपनी सवारी छोड़ी वही और सवारी से उतर कर सब के बीच में से सब में दाखिल हो गया। इसके ताल्लुक से उलमा के उन्होंने बहुत मसाइल बयान किए और दकीक दकीक मसाइल है जिस खुतबे में जिक्र करने के जिनका जिक्र मुनासिब नहीं है, लेकिन
यहां जमात के ताल्लुक से है कि जब इमाम नमाज पढ़ा रहा है तो पीछे मुक्तदी लोगों के लिए तो सुता नहीं है, लेकिन जब कोई तनहा नमाज पढ़ रहा है मस्जिद के अंदर, मालूम है कि उसके आगे सुतरा नहीं है, तो उसके आगे से गुजरना इसको हराम करार दिया गया। हराम है वो, क्यों? बहुत सख्त वाइद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस फरमाया, सही बुखारी मुस्लिम और दूसरे कुतुब हदीस की किताबों में है, सब जगह है, बिल्कुल सही हदीस है, फरमाया कि लो या आलम अल मा, लो या, अगर गुजरने वाला नमाजी के आगे से गुजरने वाला ये जान जाए कि इसमें कितना बड़ा गुनाह है, नमाजी के आगे से गुजरना ये कितना बड़ा गुनाह का काम है, तो 40 साल तक उस जगह खड़ा रहना ये पसंद कर लेगा, लेकिन ये नहीं पसंद करेगा कि नमाजी के आगे से गुजर जाए। कितना? 40 साल तक आपने कहा वो खड़ा होना पसंद कर लेगा, लेकिन ये नहीं पसंद करेगा कि नमाजी के आगे से गुजर जाए। एक दूसरी बात में आपने 100 साल कहा है, 100 साल के 100 साल तक वो खड़ा रहना पसंद कर लेगा, लेकिन गुजरना नहीं पसंद करेगा। ये गुजरने वाले के ताल्लुक से कहा गया, लेकिन नमाजी जो इस तरह नमाज पढ़े उसके लिए भी यह हदायत है कि ऐसी जगह नमाज ना पढ़े जहां जो लोगों के गुजरगाह है, जहां से लोग ज्यादा गुजरते हैं, जिस तरफ से लोग ज्यादा चलते हैं, ताकि गुजरने वाले को धोखा ना हो कि उसके आगे से गुजर जाए, और ऐसी जगह वो नमाज पढ़ेगा तो खुशू खुदू उसका नहीं बाकी रहेगा, चलने वाले पर उसका दिमाग जाएगा, चलने वाले को दिमाग में रखेगा कि इसको हम रोकें कि जो है इसको जाने दे। इसलिए ऐसी जगह हरगिज नमाज ना पढ़ा जाए, मस्जिद के अंदर भी जिधर से लोग ज्यादा गुजर रहे, ऐसे तरीके पर नमाज ना पढ़ा जाए, नमाजी को कहा गया ऐसे तरीके पर नमाज ना पढ़ा जाए कि आदमी जो चल रहा है उसको चलने में या एक उधर से गुजरने में उसको दिक्कत हो। इस सिलसिले में मेरे भाइयों इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने तो यहां तक कहा है कि आम गैर नमाजी का नमाजी का आगे से गुजरना ये हराम है, गुनाह का काम है, लेकिन अगर इस सिलसिले में नमाजी भी एहतियात नहीं करता है, ऐसी जगह नमाज पढ़ता है कि गुजरने वाले को रास्ता न मिले, देख रहा है कि फिर इधर से आदमी नमाज पढ़ने लगेंगे तो लोग इधर से जा नहीं पाएंगे, रास्ता एक ही है वही नमाज पढ़ने लगे, निकलने का रास्ता एक ही है वही नमाज पढ़ने लगे, तो देख रहा है कि गुजरने वाले कैसे इधर से गुजरेंगे, तो अगर ऐसी जगह वो नमाज पढ़ रहा है तो वो भी गुनाहगार होगा। गौर कीजिए, कहते हैं मालिक रहमतुल्लाह अलैह कि वो भी गुनाहगार होगा, इसलिए कि उससे भी ये कहा गया है कि तुम ऐसी जगह नमाज ना पढ़ो कि तुम्हारा खुशू खुशू वो मुतासिर हो। तो एक तरफ नमाजी को ये कहा गया है कि वो भी एहतियात करे, और दूसरी तरफ गुजरने वाले से जो आदमी मस्जिद से निकलना चाहता है उसको भी ये कहा गया है कि वो ख्याल करे मस्जिद के अंदर कि नमाजी के आगे से न जाए। और यही नहीं बल्कि नमाजी से भी कहा गया है कि अगर तुम्हारे आगे से कोई आदमी गुजरे तो उसको रोको। बहुत साफ हदीस है हजरत अबू जुहैफा की, सही बुखारी मुस्लिम वगैरह में, आज फरमाया कि जब तुम नमाज पढ़ो और तुम्हारे आगे सुतरा हो तो सुतरे से करीब होकर नमाज पढ़ो, और अपने और सुतरे के दरमियान से किसी को गुजरने ना दो। अगर कोई आदमी तुम्हारे आगे से गुजर रहा है तो उसको रोको, फल्युदाफ़िहु, कहा कि उसको रोको, अगर नहीं रुकता है तो फल्युकातिलु, उसको उससे झगड़ा करो, जबरदस्ती उसको रोक दो, उसको जबरदस्ती रोक दो। क्यों? फइन्नहु शैतानुन, इसलिए कि इस तरह गुजरने वाला आदमी शैतान है, शैतान उसे कहा गया। हम हकीकत में वो शैतान नहीं है, लेकिन शुरा हदीस ने लिखा है कि हम मतलब यह है कि वो शैतानी अमल कर रहा है। शैतान ये चाहता है, हर वक्त ये चाहता है कि आदमी जो नमाज पढ़ रहा है उसकी नमाज मुतासिर हो जाए, खुशू खुदू चला जाए, उसका दिमाग कहीं हो, खड़ा हो तो अल्लाह को पढ़ तो रहा है लेकिन अल्लाह को याद ही नहीं कर रहा है। ये शैतान हर नमाज में ही चाहता है, तो वो भी वही काम कर रहा है जो शैतान का काम करता है, ताकि वो शैतान है उसको रोको। लेकिन इस ताल्लुक से भी शरीयत ने बहुत सारी हिदायतें दी, इसी खुशू खुदू को बचाने की जो हिकमत है उसी ताल्लुक से भी शरीयत ने बहुत सारी नमाज में बहुत सारी चीजों की हिदायत दी। उसी में से एक अहम चीज इसी हदीस से निकलता है, सुतरा है, सुतरा को मशरू किया गया।
सुतरा कहां पर जरूरी होता है और इसके क्या हुक्म है, आइए मुख्तसर, बहुत मुख्तसर तौर पर हम जिक्र करते हैं। जब हम नमाज मस्जिद में पढ़ते हैं तो मस्जिद में जमात से जब पढ़ते हैं तो हमारे सामने मुसल्ला पर जब होते हैं तो दीवार होती है, ये दीवार इमाम के लिए सुतरा बन जाती है। लेकिन अगर मस्जिद में दीवार को छोड़कर कहीं किसी और जगह इमाम खड़ा हो नमाज पढ़ाए तो फिर उसके आगे सुतरा का होना एक तरह से जरूरी है। सुतरा का हुक्म क्या है, वाजिब है कि सुन्नत है, मुस्तहब है, बहुत इख्तलाफ है उलमा के। अलैहिस्सलाम और बहुत सारे लोगों ने कहा कि सुन्नत मुक्कदा है, और हकीकत यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद के बाहर जब भी नमाज पढ़ते थे, चाहे ईदगाह में नमाज होती थी, चाहे मैदान में पढ़ते थे, चाहे सफर में होते और खुला हुआ मैदान होता, तो आप सुतरा जरूर लगा देते। हफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह ने फतुल बारी में इसको आपकी आदत मालूफा कहा, यानी आपकी वो आदत थी जिस पर आपने मुआजबत की बराबर आप करते थे। इसीलिए शेख अल्बानी वगैरह ने सुतरा को वाजिब कहा है, लेकिन दूसरे बहुत सारे उलमा ने इसको इमाम अहमद से सिलसिले में दो कौल है, एक में है कि वाजिब है, एक में है कि सुन्नत मुक्कदा या मुस्तहब है। शेख अल्बानी कहते हैं कि वाजिब है, लेकिन बहुत सारे दूसरे उलमा इसको मुस्तहब या सुन्नत मुक्कदा कहते हैं, और यही ज्यादा सही है। लेकिन फिर भी इससे साफ निकलता है कि दीवार अगर सुतरा बन रही है तो ठीक, नहीं तो आदमी उससे हटकर पढ़ रहा है तो सुतरा होना चाहिए, चाहे जमात हो, और अगर जमात नहीं मस्जिद के अंदर पढ़ रहा है तो उस सूरत में चाहे कोशिश करे कि खंभा के पीछे पढ़े, दीवार के पीछे पढ़े, ऐसी जगह पढ़े कि जैसे आगे कोई पढ़ रहा है तो उसके पीछे पढ़े, ये भी उसके लिए सुतरा बन जाएगा। आदमी जो नमाज पढ़ रहा है उसी के पीछे आप खड़े हो जाइए, वो आपके लिए सुतरा हो जाएगा, आगे वाला जो है उसके आगे से गुजरना नहीं होगा। और अगर दीवार, फिर एक मसला ये भी है कि सूत्रा और आदमी जो नमाज पढ़ रहा है उसके और सूत्रे के दरमियान कितनी दूरी होनी चाहिए। नबी करीम हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतेह मक्का के बाद जब खाना काबा की सफाई की और उसके अंदर जाकर नमाज पढ़ी, हजरत बिलाल कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबे की जो सामने की दीवार थी उस तरफ गए, और काबे की दीवार और आपके दरमियान सिर्फ 3 ज़रा था। ये सबसे ज्यादा कहा गया है 3 ज़रा। इसकी तशरीह उलमा ने मुख्तलिफ तरीके पर किए, सीधा सीधा इसका मतलूब ये मतलूब और मफहूम ये है कि आदमी नमाजी अपने और सूत्रे के दरमियान इतनी दूरी रखे जितने में वो रुकू सजदा कर ले, सजदा गाह जो है बिल्कुल उसके आगे सूत्रा हो, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि हदीस में फलयज्नु मिन्हु, सूत्रा से करीब होकर मुसल्ली खड़ा हो, सूत्रा से करीब होकर खड़ा हो। एक रिवायत में सही हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दीवार का सूत्रा बनाकर नमाज पढ़ रहे थे, बिल्कुल दीवार से करीब थे, एक बकरी आई जो आपके आगे से गुजरने लगी, आपने रोकने की कोशिश की, नहीं रुकी, तो आप आगे बढ़ते गए, यानी दीवार से इतना करीब हो गए कि वो बकरी आपके आगे से नहीं बल्कि आपके पीछे से गई, और उसके बाद आपने पीछे खसक कर सिजदा किया और नमाज पढ़ी। और कीजिए इस एहतमाम पर, आगे से आपने उसको गुजरने नहीं दिया। तो कहने का मतलब कि सुतरा नमाज पढ़ने वाले और सुतरे के दरमियान कम से कम फासला हो, इतना हो कि जब अगर उसके और सुतरे के बीच में से कोई आदमी गुजरने लगे तो उसको रोक सके, और उसको रोकना है, रोकने की कोशिश उसे करना है। इस मसले में यहां तक लोगों ने लिख दिया है कि अगर रोकने में किसी तरह ऐसे मार दे कि आदमी गिर जाए मर जाए तो इसका कोई फिदिया नहीं होगा, इसका एहसास नहीं होगा। गौर कीजिए कितना हम हुआ ये। लेकिन इसका मतलब यह भी नहीं है कि आदमी इतना करे कि उसकी नमाज ही फासिद हो जाए, नमाज ही उसकी खराब हो जाए। इसमें नमाज पढ़ने वाले और जो आदमी गुजर रहा है दोनों की अकलमंदी चाहिए, दोनों का ख्याल चाहिए। और यह बात नमाज मस्जिद के अंदर, मेरे भाइयों इसको खास तौर पर इसलिए मैं जिक्र कर रहा हूं, ये बात मस्जिद के अंदर खास तौर पर बहुत ज्यादा हमारे ऊपर लागू होती है। हमें खुद सोचना चाहिए कि कितना बड़ा ये गुनाह है, हराम इसे कहा गया है, और इसके हुरमत पर तमाम अल मदाहिब के इत्तेफाक है कि मुसल्ली के आगे से गुजरना यह हराम और गुनाह का काम है। कितना गुनाह होगा यह अल्लाह के इल्म है। तो
दो मिनट के लिए आदमी अगर रुक जाए, देखे नमाज पढ़ रहा है और इस तरफ से हम नहीं गुजर सकते, अगर गुजरेंगे तो उसके आगे से गुजरना पड़ जाएगा, तो रुक जाए। और यहां एक बात और हम बता दें, अगर कोई आदमी नमाज पढ़ रहा है मस्जिद में और उसके आगे मालूम है कि दीवार नहीं है या कोई सुतरा नहीं है, तो क्या उसके आगे से हम गुजर सकते हैं? हमको जाना है, जरूरी है, तो क्या आदमी उसके आगे से गुजर सकता है और कितने आगे से गुजरे? इस मसले में भी उलमा का कई कौल है। शेख उल हदीस अब्दुल्ला मुबारक मुबारकपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने मिरात में बहुत साफ लिखा है, बहुत सारे अकवाल को जिक्र करने के बाद लिखते हैं कि मेरे नजदीक सबसे ज्यादा एहतियात ये है, क्योंकि इसके अंदर एहतियात का हुक्म दिया गया है। बहुत सारे लोग कहते हैं, ये भी उलमा कहते हैं, कि जो उसकी सिजदा गाह है, नमाज जो आदमी पढ़ रहा है, जहां पर वो सिजदा कर रहा है, उसके आगे से गुजर सकते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि एहतियात का तकाजा ये है कि खुशू खुदू के साथ सिजदा गाह पर नमाज निगाह रखकर आदमी नमाज पढ़े, और उसकी निगाह जब सिजदा गाह पर है तो वहां से जितना आगे तक फैल सकती है, ज्यादा से ज्यादा एक सब की जगह और मान लीजिए, उसके आगे से आदमी गुजर सकता है अगर सुतरा नहीं है उसके आगे, अगर सुतरा नहीं उसके आगे, अगर दीवार के पीछे पड़ रहा है तो आप उसके आगे से हरगिज नहीं गुजर सकते, उसके आगे से हरगिज नहीं गुजर सकते, हलाल ये जायज ही नहीं है। लेकिन अगर सुतरा नहीं है तो कहते हैं कि कितना आगे से जाए, जब अपनी निगाह सिजदा गाह पर जमाए हुए तो बिलाशुबा आदमी की निगाह उसके आगे तक जाती है, तो जितना आगे तक उसकी निगाह जा रही है उसके आगे से जाए। इसकी तहदीद को लोगों ने यह कहा है कि एक सफ नहीं दो सफ, यानी जहां उसके सिजदा गाह है एक सफ वो हुई और एक सफ उसके आगे की जगह उसके आगे से जाए, उससे कम में नहीं, ये हुक्म दिया गया है। ये एक बहुत जरूरी चीज है जिसका हमें मस्जिद में नमाज जब हम पढ़ते हैं तो एहतियात नहीं है। हम मेरे भाइयों, हम नमाज पढ़ने आते हैं, अल्लाह के दरबार में आते हैं, सवाब की नीयत से आते हैं, हर आदमी की नीयत में, हर आदमी छोटा हो बड़ा जो सब ये यकीन रखता है कि इस इबादत का अजर सवाब अल्लाह क्या कितना ज्यादा है, और कोई अपने सवाब में कमी नहीं चाहता है। लेकिन अगर आप लापरवाही करके किसी नमाजी के आगे से गुजरते हैं और वो नहीं रोकता है, ठीक है, नहीं रोक रहा है, ठीक है, लेकिन अगर आप गुजर जाते हैं लापरवाही करके, तो सोचिए कि अगर उसका गुनाह हुआ तो फिर उस नमाज का क्या हुआ जो हमने नमाज पढ़ी। इसलिए इस सिलसिले में एहतियात बहुत जरूरी है। यहां एक चीज और बता दूं कि सूत्रा जो कहते हैं ना, सूत्रा जो कहा जाता है कि सूत्रा लगाओ, तो ये सूत्रा होता क्या है? सूत्रा कैसे किसे, क्या बिछी हुई कोई चीज ये सूत्रा बन सकती है, या सूत्रा के लिए खड़ा होना जरूरी है? सूत्रा हकीकत में अरबी में पर्दे को कहते हैं, वो चीज जिससे आदमी पर्दा कर ले, कोई चीज भी हो, कपड़ा हो, दीवार हो, कोई किसी आदमी के पीछे छुप जाए, सब इसको एक तरह से कह लीजिए पर्दा कहते हैं। लेकिन शरीयत में सूत्रा कहते हैं, जब शरीयत में इस्तेमाल किया जाता है तो सूत्रा कहते हैं वो चीज जिससे नमाजी अपने आप को छुपाए, यानी जो चीज नमाजी अपने आगे खड़ा कर ले ताकि उसके और सूत्रे के बीच में से कोई आदमी ना जाए और उसका खुशू खुदू महफूज हो। और कीजिए, ये सूत्रे की तारीफ की गई है, हर वो चीज जिसको नमाजी अपने आगे खड़ा कर ले ताकि दूसरा देखने वाला जान जाए कि ये नमाज पढ़ रहा है और उसके और सूत्रे के बीच में से ना गुजरे और उसके खुशू खुदू को मुतासिर ना करे। ये चीज कुछ भी हो सकती है, ये दीवार हो सकती है, ये लकड़ी हो सकती है, लकड़ी आदमी खड़ी कर ले, खंजर है, तीर है, कोई चीज भी हो सकती है, कोई चीज भी हो सकती है जिसको आदमी, यानी वो चीज जो जिसको आदमी अपने आगे खड़ा कर ले। इसी तरह दीवार है, उसको अपने आगे कर ले, वो भी खड़ी रहेगी। इसी से उलमा ने अर्थ किया है, और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह इस सिलसिले में सबसे मुहतात है, वो कहते हैं कि सूत्रा का मतलब है वो चीज जो खड़ा किया जाए, वो चीज नहीं जो रखी जाए। क्यों ये बात कहते हैं? इसलिए कि एक हदीस आती है जिसको हम्बल रहमतुल्लाह अलैह और कुछ लोगों ने लिया है कि आदमी अगर कोई चीज सूत्रा बनाने के लिए न पाए, फल या खुब तखतन,
कुछ अगर उसे ना मिले कि वो अपने आगे रख सके सुतरा के लिए, तो वो एक खत खींचते। यह खत सीधा ऐसे खींचना नहीं है, यह खत चांद की तरह बनाना है, जो मेहराब होता है गोल होता है इसी तरह उसको बनाना है। फल या खुत्ता खत्तन, हदीस का लफ्ज है खत खींच ले, ये उसके लिए सुतरा हो जाएगा, क्योंकि हदीस का जो लफ्ज है उसमें यह है कि जब खत खींच लिया तो अब उसको कोई परवाह नहीं है कि आगे से उसके आगे से कौन जा रहा है। लेकिन हकीकत में यह हदीस ज़ईफ और बहुत ज़ईफ है। इस हदीस पर शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत तफसीली गुफ्तगू की है, और चूंकि इमाम हम्बल रहमतुल्लाह अलैह से एक कौल में ये कि उन्होंने इसको सही कहा है, जबकि एक कौल ये भी कि उन्होंने खुद इसको ज़ईफ कहा है, इमाम शाफी ने उसको ज़ईफ कहा है, इमाम मालिक तो यहां तक कहते हैं कि अलखत तो बातिलुन, जो लोग खत खींचने की बात कहते हैं बातिल है, इसलिए कोई हदीस ही सही नहीं है। और हकीकत यही है कि वो हदीस सही नहीं है, इसीलिए शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि खत अगर कोई खींच मिले तो सुतरा नहीं बनेगा, क्योंकि सही हदीस से साबित नहीं है। अब बगैर सुतरा के ऊपर लाए तो उस सूरत में चूंकि मजबूरी है कि कोई चीज वो नहीं पा रहा है जो खड़ा कर दे जो सुतरा बन जाए, इसलिए वो बगैर सुतरा के पड़ेगा। गुजरने वाले का यह हुक्म होगा कि जहां से जिस तरह एहतियात के साथ उसके आगे से गुजरना है वो गुजरे। ये चीज मस्जिद में भी होगी और मस्जिद के बाहर भी होगी। ये चीज मस्जिद में भी होगी कि बगैर सुतरा के आदमी पड़ रहा है तो फिर उसका हुक्म यह होगा कि वो एहतियातन इतना आगे से गुजरे जो मैंने बयान किया, उसके आगे से करीब से हरगिज न गुजरे। तो कहते हैं कि ये खत खींचने का जो की बात है, ये खत बनाने की जो बात है, और इसी से लिया उलमा ने कि यानी जो चीज रख दी जाए बिछा दी जाए जिसको हम लोग कहते हैं वो सुतरा नहीं बनेगी। और जो लोग कहते हैं कि बिछी हुई चीज भी सुतरा बनेगी, जो कहते हैं खत खींचना ये सुतरा बन जाएगा, तो कहते हैं कि बिछी हुई चीज भी सुतरा बन जाएगी। इसीलिए अलमीन ने यहां तक लिखा है कि चटाई अगर ऐसी हो कि उसका जो आगे जो आदमी सिज्दा कर रहा है वहां पर ऊंचा सा कोई चीज बना दिया जाए चाहे इतने ही हो तो वो सुतरा बन जाएगा। लेकिन हकीकत में मेरे भाइयों हमारे लिए मसलक वो है जो सही हदीस से साबित हो, ऐसा किसी हदीस से साबित नहीं है। ये उन्होंने उसी हदीस की बुनियाद पर इसको अख्द किया है, वरना इसका इस्तिंबात कहीं भी किसी हदीस से नहीं। इस सिलसिले में जो कुछ शेख अल्बानी रहमतुल्लाह लिखते हैं ये बिल्कुल सही है, इसलिए कि इस हदीस को तकरीबन तमाम मुहद्दिसीन ने देखा है, हत्ता कि हाफिज़ इब्न हजर ने बुलुगुल मराम जो हमारे यहां सबसे पहली हदीस की किताब पढ़ाई जाती है उसके अंदर इस हदीस को जिक्र किया तो उन्होंने कहा कि इस हदीस को अगरचे मुस्तरिब कहा जाता है ज़ईफ कहा जाता है लेकिन मेरे नजदीक काबिल अमल है। और ये बहुत ही हैरतनाक बात है, बहुत ही हैरतनाक बात है। कुछ लोगों ने कहा है अहनाफ के कुछ वाले ने कहा है कि हदीस अगर से ज़ईफ है लेकिन फजाइल आमाल में इसलिए जो है इस पर अमल किया जा सकता है। इमाम नववी ने इस हदीस को ज़ईफ कहा लेकिन कहते हैं कि फजाइल आमाल में इसलिए इस पर अमल किया जा सकता है, लेकिन ये बात भी काबिल कबूल नहीं है क्योंकि यह हदीस फजाइल आमाल में नहीं अहकाम के अंदर है। यह अहकाम के अंदर हुक्म है कि सुतरा लगाओ और सुतरा ऐसा हो उसकी ये कैफियत हो इतना बड़ा हो और उसकी ये सिफत हो उसको तुम कहां रखो, ये सारी बातें सूत्र के ताल्लुक से है मेरे भाइयों। इतने इसके अंदर मसाले हैं, इतने मसाले हैं इसके अंदर कि एक दो नहीं तीन चार खुतबा अगर हम बयान करते रहेंगे। तो ये तमाम मसाइल हकीकत में अहकाम से ताल्लुक रखते हैं जिनको उसूली तौर पर शरीयत के उसूल में हुक्म कहा जाता है, अहकाम से ताल्लुक रखते हैं, फजाइल आमाल से इनका कोई ताल्लुक नहीं है। और यहां इमाम नवी रहमतुल्लाह अलैह या जिसने भी कहा कि फजाइल आमाल से यहां उनसे चूक हुई है, और हर मुज्तहिद से कहीं ना कहीं चूक होती है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ा साफ फरमाया है इज तहद अल मुज्तहिद फइन असाब फलहु अजरान व इन अख्ता फलहु अजरुन वाहिद। अगर मुज्तहिद मसले में इज्तिहाद करता है, अगर मुज्तहिद मसले में इज्तिहाद करता है तो अगर उसने सही इज्तिहाद कर लिया तो उसको दोहरा अजर है। गौर करो अल्लाह ने कितना अजर रखा है मसाइल को बताने वाले उलमा के लिए और सही तौर पर मुसलमानों की रहनुमाई करने वालों के लिए। कहा कि अगर मुज्तहिद इज्तिहाद करके सही बात बता देता है तो उसके लिए दोहरा अजर है,
और अगर से गलती भी हो जाती है इज्तिहाद में तो उसके लिए एक अज्र तो जरूर है इज्तिहाद करने का, सही मसला बतलाने की कोशिश करने का। तो ये चीज है, इसलिए इन मामले में अगर कहीं किसी मुज्तहिद से, किसी इमाम से, किसी आलिम से गलती होती है तो मेरे भाइयों हमारा एक काम है कि हरगिज उसके ऊपर कोई इल्जाम नहीं लगाएंगे, हरगिज उसके बारे में कोई गलत बात नहीं कहेंगे, हरगिज ये नहीं कहेंगे कि ये कैसे कह दिया, बल्कि ये कहेंगे कि इंसान है, इंसान से गलती होती है, इंसान है, इंसान से गलती होती है और ये आलिम की चूक है, और हमारा एक काम है कि जो सही हदीस से साबित है और सही हदीस से साबित हो रहा है उसको जितने लोगों ने लिया है, चाहे लेने वालों की तादाद कम है, वही राज होगा और वही हमारा मकतब फिक्र, वही हमारा मनहज और वही हमारा तरीका होगा। तो इस मसले में भी सही यही है कि खत या बहुत पतली सी कोई लकड़ी अगर रख ली जाए तो वो सुथरा नहीं बनेगी, और इसका यह मतलब नहीं है कि उसके आगे नमाज पढ़ना नहीं है, मतलब ये कि गुजरने वाले का अब ये काम है कि सुतरा के तरह सिर्फ उसी के आगे से ना गुजर जाए, बल्कि ये ख्याल करे कि उससे और पहले से गुजरे ताकि गुजरने वाले के हुक्म में ना चला जाए। इंशाअल्लाह कभी मौका रहा तो और इस सिलसिले के मसाइल बयान होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि मैं नेक अमल की तौफीक दे, सही तौर पर सुन्नत के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरीके के मुताबिक नमाज अदा करने की तौफीक अर्जानी फरमा। रब्बुल आलमीन तो हमारी नमाजों को, हमारी इबादतों को कबूल फरमा ले। रब्बुल आलमीन तो हमें एक कर दे, नेक कर दे। हमें जो बीमार हैं उनको उनकी बीमारी से शिफा कामिल आजिल अता कर। जो मकरूज है रब्बुल आलमीन उनके कर्ज को अदा करा दे। जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानी से उन्हें निजात दे दे। रब्बुल आलमीन जो परेशान हाल है उनकी परेशानी से निजात दे दे। रब्बुल आलमीन हमारे रोजगार में बरकत अता कर, हलाल रिज़्क अता कर, रोजगार की परेशानियों से हमें बचा ले, हमारी रोजी को कुशादा फरमा दे, हलाल रिज़्क अता कर, हर किस्म की परेशानी से, हर किस्म के फितने से हमें महफूज फरमा दे। रब्बुल आलमीन जब तक दुनिया में जिंदा रखा हमें इस्लाम पर ईमान के साथ अकीदे तौहीद के साथ बाकी रख, और दुनिया से जाने का वक्त आए तो तेरा कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मालबान पढ़ो। اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين من فاستغفروه له الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر لامه محمد اللهم اغفر لامه محمد اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون